सांग मैंने चाकरानी घरे बेडरूमटा सफा करता तो से पाखक मालिकटी आसीगला से समय छुईवाक लाइला से कहला कि तू डरुचु कहीं तो मालिकाणी आज घरे ना से ऑफिस को चली जाइए से कहला कि ताहले बहुत मजा हम से समय से दुई जन एकाठी कथा होता तो सांग मैंने से समय से मालिकानी ता स्वामी पाखक कल लगेला से पट से फोनटा जमी रिंगला से फोनटा बाहर करके देखला तो स्त्री कल कर से कहला कि तुम चुप रुह मु कथा होची से समय से कलटा उठेला कथापी लगिला से पट ता स्त्री कहला कि अरे मु घर को जावाई समय लगे से तुम रोसे करके निजे खाई नहीं थी से समय से कहला कि ठीक अच्छी से कहला कि तुम व्यस्त हो ना चाकरानी तो अच्छी मोर निजर जत्न नापी से पट ता स्त्री कहला कि ठीक अच्छी सांग मैंने से लोकटी सहित ता स्त्री कर कौन भिडटी देखा निज गर्लफ्रेंड को भल पाते भिडियो को लाइक कर निज माँ को भल पाते चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स निज नामटी लिखि सेंड कर सांग मैंने पार्ट 2 वेट करके रहिबो।